हेलो गाइस, ये नोकिया 6.1 है। कस्टमर का कहना है कि इसके जो नीचे वाला स्पीकर है इसमें आवाज़ भर्रा कर आती है, क्लियर आवाज़ नहीं आती है। तो हमने इसको खोल कर देखा तो हमें पता लगा कि पिछले जिसने मोबाइल रिपेयर किया था उसने इसकी रिंगर डब्बी को तोड़ के और ये स्पीकर डाला है। तो गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कभी भी आप ऐसा स्पीकर नहीं डालें। ऐसे स्पीकर डालने से कभी आपको क्लियर आवाज़ नहीं आएगी, चाहे आप ओरिजिनल स्पीकर डाल लें। कभी भी अगर आप स्पीकर रिप्लेस में करते हैं तो कंप्लीट रिंगर डब्बी को प्रॉपर तरीके से फिट कर ही डालें। ऐसे स्पीकर रख देने से कभी आपको क्लियर आवाज़ नहीं आएगी। थैंक यू।